Hello guys, very good afternoon. Greetings for the day. Hope you all are doing good. और बहुत बहुत स्वागत है आपका इस चैनल पे जिसका नाम है द स्वाट मैन व्लॉग्स। तो गाइस आज ना पोपट हो गया, मतलब ये मेरा पहला व्लॉग था और पहले व्लॉग में ही पोपट हो गया। मैंने व्लॉग यही इसी जगह से स्टार्ट किया था। आप देखो मैंने सेटअप वगैरह सब लगा रखा है, तो इसी जगह से स्टार्ट किया था। और मैं गया था एग्जॉस्ट लेने मायापुरी अपनी स्कूटी के लिए, क्योंकि स्कूटी बिल्कुल खड़की पड़ी है, उसको कराना था ठीक। तो मैंने पूरा व्लॉग बनाया और बनाने के बाद मुझे याद आया कि मैंने जिस सॉफ्टवेयर पे रिकॉर्डिंग करनी थी उसमें की ही नहीं। मतलब जो मेरा ब्लूटूथ वाला जो माइक है वो कनेक्ट ही उस सॉफ्टवेयर के साथ होता है। स्पेशल एक सॉफ्टवेयर है वीडियो रिकॉर्डिंग वाला, नॉर्मल कैमरे के साथ जो कैमरे में सॉफ्टवेयर आता है उस पर रिकॉर्डिंग नहीं होती। तो बहुत ही ज़्यादा मूड खराब हो गया भाई साहब, मतलब मैं अपना 1-1.5 घंटा पूरा फुल ऑन वेस्ट। तो अभी आपको दिखाता हूँ मैं लेके आया हूँ। तो एग्जॉस्ट एक्चुअली क्या है कि बाइक जो मेरी जुपिटर है ना उसका एग्जॉस्ट जो है वो खड़का पड़ा है। तो आज मैंने स्पेशली टाइम निकाला, तो एक और पॉपट और हो गया। जिससे बात करके आया था वेल्डिंग वाले से, वो आज वेल्डिंग वाला ही नहीं आया। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ मैं लेके आया हूँ। ये देखो गाइस, ये मैं बुलेट का एग्जॉस्ट लेके आया हूँ पुराना। और हम बुलेट का जो एग्जॉस्ट है इसको फिट करेंगे अपनी जुपिटर में वेल्डिंग वगैरह करा के। तो ये नया बैंड मैंने कब से, मतलब इसको 1-1.5 साल हो गया मुझे, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें फिट करेंगे। 1-1.5 साल हो गया है इसकी प्लानिंग करते हुए, मतलब ना टाइम मिलता है ना कुछ। और जो मेरी पुरानी वाली जॉब थी वो मैंने इसी वजह से छोड़ी, क्योंकि यूट्यूब पे कुछ करना है, एक ना एक दिन कुछ ना कुछ करके दिखाना है। तो अपने लिए तो बिल्कुल टाइम ही नहीं मिलता था, मतलब इतनी दूर जाना आना, कम से कम 3 घंटे का ट्रैवल है। उसके बाद फिर जॉब ऐसी थी कि भाई साहब आपको 24/7 सर्विस में रहना है। कभी भी किसी भी कस्टमर का कॉल आ जाता है तो उसको अटेंड करना, ये वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिनकी वजह से मैंने वो वाली जॉब छोड़ दी। तो अभी टाइम है कुछ करने का, सबके साथ नॉलेज शेयर करने का, वो मैं करता रहूँगा। और इसी चीज़ के लिए अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, आगे बहुत सारा कंटेंट ऑन द वे है, तो मुझे प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक के पेज को लाइक कर दीजिए, वीडियो सबके साथ शेयर कीजिए। बहुत कुछ आने वाला है। और जितना भी जो भी मेरे अभी तक के जितने भी मेरे एक्सपीरियंसेस रहे हैं वो मैं सब आपके साथ शेयर करूंगा, और वो कहीं ना कहीं आपके यूज में जरूर आएगा। एंटरटेनमेंट प्लस यूजफुल कंटेंट। तो चलिए चलते हैं, अभी मेरे को वेल्डर भी ढूंढना है यार, वेल्डर ढूंढना जाके तभी कुछ हो पाएगा, नहीं तो कुछ हो नहीं पाएगा। चलिए चलते हैं। सो गाइस एग्जॉस्ट बन चुका है, आप देख सकते हैं। तो जी बुलेट का एग्जॉस्ट लगा दिया है हमने जुपिटर पे। अभी काम बाकी है, इसकी सर्विस करानी है, तो चलिए इसकी सर्विस भी करा लेते हैं हम। सो गाइस ये है हमारी स्कूटी, और ये कहाँ से आ गया बीच में।
तो ये है हमारी स्कूटी, ये रहे हम। एग्जॉस्ट का काम हो चुका है ख़त्म। तो बहुत टाइम से एग्जॉस्ट, लेकिन एक चीज़ है, एग्जॉस्ट लगाने के बाद स्कूटी एकदम हल्की चल रही है। मतलब क्या होता है ना, बैक प्रेशर बहुत ज़्यादा बनता है स्टॉक एग्जॉस्ट में, तो उसकी वजह से थोड़ी घुट के चलती है। अब वो फ़र्क उसी को समझ आएगा जिसने कभी चेंज कराया और फ्री फ्लो वाला एग्जॉस्ट लगा के चलाया हो। तो अभी उस्ताद जी हैं नहीं, मैं उन्हीं की शॉप पे बैठा हुआ हूँ। तो ये देखो, ये शॉप है। तो मैं आपको लोकेशन डाल दूंगा, बहुत बढ़िया काम करते हैं। लोकेशन डाल दूंगा यहाँ की, अगर किसी को करवाना हो ठीक। स्कूटीज़ का, बाइक्स का, इन सब का काम करते हैं, बुलेट का काम नहीं करते। तो किसी को अगर ठीक करवाना हो तो यहाँ पे आ सकता है। लोकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बहुत बढ़िया बंदे हैं और पुराने बंदे हैं ये, जो भी जितने भी पुराने बंदे हैं ना, वो सब बढ़िया काम करते हैं। आजकल के मैकेनिक्स को नहीं है इतनी नॉलेज जितनी पुराने बंदों को। तो आप यहाँ पर आके अपनी स्कूटी का, बाइक का काम करा सकते हैं, बहुत बढ़िया। एंड सजेशन भी अच्छे देते हैं, काम भी सही करते हैं, एंड पैसे भी बिल्कुल जायज़ लेते हैं। तो आप यहाँ आके काम करा सकते हैं। आदम खेलने पार्क में आए हैं। ये इसको क्या बोलते हैं? बैट बॉल। बैट बॉल, हाँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पीछे हो ना थोड़ी सी। हाँ पीछे हो रहा हूँ। नहीं नीचे गिर गया। अबे यार। हाँ। बॉल की तरफ देख के मार। ये देख। अबे मैं बॉल की तरफ ही देख के मार। अबे मैं, आप बैटिंग करो। मैं बैटिंग करूं? हाँ। ठीक है। वाह, ओ भाई ये झाड़ू में चली गई। झाड़ी में निकाल दी। तो क्या हुआ, लेके आ। तो झाड़ी में कैसे लेके आऊं? झाड़ी आओ, आपका मिशन है। अरे तो झाड़ी में घुसा डाली। ये ले। डॉक्टर बॉय आ रहे हैं। झाड़ी में। पकड़। अरे वाह, छक्का मारा पापा। पकड़ पकड़ पकड़। अबे बेटा आगे चली गई। क्या करता है? रामनाथ कितना दूर भेज दिया? अबे भाई। अबे भाई इन्होंने ज्यादा गड्ढे में फेंक दिया। बच्चा थक गया। बच्चा थक गया। नहीं। 1-1 किलोमीटर दूर बच्चे को भगाया जा रहा है। हो गया। कहाँ फेंक दी बोलते? सो गाइस, स्कूटी का काम खत्म करा के तो हम घर गए। घर जाके खाना वाना खाया और अब तो अब तेग के साथ हम आ गए हैं पार्क में। अभी पहले क्रिकेट खेला जैसे कि आपने देखा। तो इसके बाद हम जाएंगे झूलने। तेग अब वो उसकी साइलेंसर की साउंड ठीक है ना? पहले तेज थी। खूटे लगाए हुए हैं। चल ठीक है। आगे वाला पकड़। आगे वाला पकड़। ऊपर देख। ऊपर देख। छोड़ दे। Hello guys, what are you doing today?
तो गाइज ये था आज का हमारा व्लॉग। आशा करते हैं आपको व्लॉग अच्छा लगा होगा, और ऐसे और बढ़िया बढ़िया व्लॉग्स के लिए आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। बहुत ही अच्छा अच्छा कंटेंट आता रहेगा। तो आज के लिए इतना ही था, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय। मत कर।